खराटे क्यों आते हैं, इसकी वजूहात क्या हैं, किन बीमारियों की अलामात ये हो सकते हैं, इसके मसाइल क्या हो सकते हैं और इसका हल क्या है, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। तो ये वीडियो निहायत ही अहम है और इसको गौर से सुनें ताकि आपको इससे आगाही हासिल हो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वीवर्स, नाक कान गले की सेहत की आगाही के सिलसिले में जैसा कि आपको मालूम है हम एक शॉर्ट सी वीडियो बनाते हैं ताकि आप लोगों का टाइम भी ज़ाया ना हो और आप लोगों को आगाही हो और आप अपने नाक कान गले की सेहत का ख्याल रखें। आज हम एक बहुत ही अहम इशू के ऊपर बात करने वाले हैं। खराटे क्यों आते हैं। खराटे जो है सबसे चीज़ अहम समझने वाली ये है इसकी वजह क्या होती है। अक्सर लोगों से जब हम क्लिनिक पे पूछते हैं कि किसी नाक के मसले या गले के मसले की वजह से कि आपको खराटे आते हैं, वो कहते हैं जी नहीं खराटे तो नहीं आते, हाँ जिस दिन थके हुए होते हैं उस दिन खराटे आते हैं। तो खराटे सांस जहाँ जहाँ से हमारे जिस्म में गुजरता है, नाक से फिर गले से, अगर वहाँ कहीं भी रुकावट होगी, चाहे वो पट्टे वहाँ पे लैक्स हो गए हैं या मोटापे की वजह से, अगर सांस गुजरने का रास्ता तंग होगा तो वहाँ से जो आवाज़ पैदा होती है उसको खराटे कहते हैं। उसका थकावट से बस इतना सा ताल्लुक़ है कि थका हुआ बंदा चूँकि वो ज़्यादा ज़ोर से सांस ले रहा होता है तो इसलिए भी हो सकता है कि उसको महसूस हो कि थकावट वाले दिन खराटे ज़्यादा आते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी बंदे को खराटे ना आते हैं और थकावट वाले दिन ज़्यादा हैं, नहीं, बल्कि ऐसा है कि उसको खराटे थोड़े बहुत तो आते होंगे। हाँ, अलबत्ता ये है कि जिस दिन वो ज़्यादा थका हुआ है तो उस दिन उसको खराटे ज़्यादा आएंगे। तो इसकी वजूहात में सबसे अहम तो ये है कि मोटापा जो है वो इसकी एक अहम वजह है, क्योंकि मोटापे में जो सांस की नाली के इर्द गिर्द हमारे नाक और गले में जो मसल्स हैं वो हाइपरट्रॉफी हो जाते हैं और वहाँ से सांस गुजरने का जो रास्ता है वो तंग हो जाता है, जिस वजह से खराटे आने के चांस बढ़ जाते हैं। नाक की बंदिश जिसमें गदूद भी हो सकते हैं, एलर्जी भी हो सकती है, या ख़ासतौर पर हड्डी अगर नाक की टेढ़ी हो इससे भी खराटे आ सकते हैं। बाद लोग नींद की गोलियां खाते हैं उनको भी खराटे आ सकते हैं, और कुछ लोग जो है वो साइड पे सोने के बजाय अगर सीधा सोएं तो ये भी खराटों की एक वजह है। अब हम आते हैं एक अहम इस पर डिस्कस कर रहे हैं कि इसका हल क्या है। देखिए, मोटापा है तो जाहिर है उसको मोटापे को कम करना पड़ेगा। उसके लिए अलहदा से मैं एक वीडियो बनाई है, डिटेल से उसको देखें। बाकी अगर नाक में भी बंदिश है जैसे कि गदूद हैं या खासतौर पे अगर नाक की हड्डी टेढ़ी है तो ज़ाहिर हड्डी टेढ़ी जो है वो अक्सर मरीज़ हमारे पूछ रहे होते हैं कि इसका हल ऑपरेशन के बगैर नहीं हो सकता। हड्डी ज़ाहिर है वो ऑपरेशन के बगैर तो सीधी नहीं होगी, उसको सीधा करना पड़ता होता है। नींद की गोलियां जो है वो भी कोई इतनी अच्छी आदत नहीं है, या सिगरेट नोशी, तो वो भी अगर हम उसको अवॉइड करें तो खराटों से हम निजात पा सकते हैं। और फिर ये है कि सीधा जो सोते हैं उनको चाहिए वो अगर करवट लेकर सोएंगे तो उससे भी ये मसला हल हो सकता है। तो ये कुछ चीज़ें थी, मज़ीद कुछ पूछना है तो आप जो है इस पर कमेंट्स भी कर सकते हैं। आप कमेंट सेक्शन में आपको इसका जवाब भी मिल जाएगा। बाकी किसी कोई अच्छा ये आपको लगा है तो आप शेयर भी कर सकते हैं दोस्तों के साथ जिनको ये मसाइल हैं, ताकि उनका मसला हल हो। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम।